एक बार की बात है, एक बगीचे में एक हरा भरा पेड़ था। उस पेड़ पर एक प्यारा तोता रहता था। हर दिन कुछ छोटे बच्चे खेलने आते और तोते से बातें करते। तोता उन्हें नमस्ते बच्चों कहता और बच्चे हंसकर जवाब देते, नमस्ते तोते जी। एक दिन बच्चों ने देखा कि तोते के पास पानी नहीं है। उन्होंने मिलकर एक छोटी कटोरी में पानी रखा। तोते ने खुशी से कहा, तुम सब बहुत दयालु हो। अगले दिन जब बच्चे आए तो तोता बोला, आज मैं तुम्हें एक गीत सुनाऊंगा। तोते ने प्यारा सा गीत गाया और बच्चे तालियां बजाने लगे। उस दिन से तोता और बच्चे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। सीख, प्यार और दया से हर रिश्ता मजबूत होता है। लाइक करो और सब्सक्राइब जरूर करो।